अब हम 3-4 किलोमीटर चला चुके हैं, गाड़ी में कोई चेक लाइट नहीं आई, कोई मिसिंग नहीं, कोई गाड़ी ने झटका नहीं मारा। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक होंगे। अच्छा फ्रेंड, ये गाड़ी है 2013 मॉडल अल्टस 1.6। ये गाड़ी रास्ते में चलते हुए झटके मार रही थी और गाड़ी मिसिंग कर रही थी। तो इसको ऊपर से, क्योंकि हमारे पास स्कैनर नहीं है, विदाउट स्कैनर हम गाड़ी को चेक कर रहे हैं, क्योंकि हमारे पास यहाँ पर विलेज है तो स्कैनर नहीं होता, ठीक है। तो काफ़ी महंगे हमने लिया नहीं अभी तक, तो इंशाल्लाह नेक्स्ट ले लेंगे। अभी हमने इसके ऊपर से जो इग्निशन इसकी जो कॉइलें हैं वो भी, स्पार्क प्लग भी खोल लिए हैं। अब इनको हमने खोल कर अपने अपने नंबरों पर रखा है कि ताकि हमें पता चल सके कि कौन से प्लग में किस तरह का फॉल्ट आ रहा है। वीडियो बनाने का मकसद ये है कि आप तक फॉल्ट को जो आसानी से ट्रेस कर सकें। जिन लोगों के पास स्कैनर नहीं होता वो आसानी से ट्रेस कर सकते हैं इस फॉल्ट को भी, ठीक है। अब इसके हमने प्लग खोले तो स्पार्क प्लग को हमने देखा, देखें ये 1 नंबर का प्लग है। इसकी देखने में ऐसा लग रहा है कि शायद इंजन ऑयल कम कर रहा है, जिस वजह से इसके ऊपर कार्बन जमा हुआ है, ठीक है। ये 2 नंबर का प्लग है, 2 नंबर का स्पार्क प्लग बिल्कुल ठीक आ रहा है। अभी ये 3 नंबर का स्पार्क प्लग है। अभी देखें ये 3 नंबर का जो स्पार्क प्लग है, ये देखें ये बिल्कुल ब्लैक आ रहा है, यानी कि ये इसका ये जो वाला 3 नंबर वाला सिलेंडर है ये काम नहीं कर रहा है इसका, ठीक है। जो स्टॉक इसका काम नहीं कर रहा। अब इसके 4 नंबर वाले पे चले जाते हैं, ठीक है। अब इसके 4 नंबर वाले पे चले जाते हैं। 4 नंबर पे जब हम जाएंगे तो इसका भी यानी कि काम तो कर रहा है, मसलन थोड़ा सा फ़र्क आ रहा है इसमें, ये देखें। तो अब इसमें मसला क्या है, मैं आपको इसका मसला बताता हूँ, ठीक है। देखें इसका इंजेक्टर मैंने चेक कर लिया, ठीक है। इंजेक्टर में, क्योंकि अगर मैं ये चीज़ें चेक कर करके आपको बताऊँ, पहले वीडियो बनाई, इंजेक्टर का करंट आ रहा है, ठीक है। इंजेक्टर मैंने चेक कर लिया, करंट आ रहा है, ठीक है, काम कर रहा है। इग्निशन कोयल है जो इसके ऊपर भी करंट आ रहा है, काम इसके ग्रिप में जो करंट है वो सब क्लियर आ रहे हैं। अब इसकी या तो इग्निशन कोयल ख़राब है या इसका स्पार्क प्लग ख़राब है। अब इन दोनों चीज़ों को चेक करके हम गाड़ी को चेक करेंगे। इनमें से अब इग्निशन कोयल चेक करने का क्या तरीका है ये मैं आपको अभी बताता भी हूँ, ठीक है। छोटा सा तरीका है इग्निशन कोयल चेक करने का, कोई इसकी ज़रूरत नहीं है लंबी चीज़ों की, अभी मैं आपको इसी वीडियो में बता देता हूँ, ठीक है। और उसके बाद गाड़ी को चेक भी करेंगे और गाड़ी चेक लाइट भी दे रही है, ठीक है, और गाड़ी झटके भी मार रही है। अब इसको हम फॉल्ट को ट्रेस करके क्लियर करके फिर उसके बाद इसकी चेक लाइट की क्लियर करेंगे। उसके बाद हम गाड़ी को आपको दिखाएंगे कि बिल्कुल क्लियर हो गई है या नहीं, ठीक है। तो चलिए इसकी भी इग्निशन कोयल चेक करते हैं कि काम कर रही है या नहीं। तो इग्निशन कोयल को चेक करने का सबसे आसान तरीका क्या है, आपने वापस इसका ग्रिप लगा देना, ठीक है। ऊपर इसका एक स्पार्क प्लग लग रहा है। उसके बाद आपने गाड़ी को हल्का सा सेल्फ मार के चेक करना है कि इसमें करंट आ रहा है या नहीं। सेल्फ मारो, देखें अगर इसमें करंट आ रहा है तो इसका मतलब है इसकी जो इग्निशन कोयल है वो बिल्कुल ठीक है। मारें, चलो मारें मारें। इसमें देखें ये स्पार्क हो रहा है और इसका मतलब है इसकी इग्निशन कोयल ठीक है। इसका मतलब इसका स्पार्क प्लग ख़राब है, इसका स्पार्क प्लग शॉर्ट हुआ हुआ पड़ा है। अभी इसको स्पार्क प्लग दूसरा चेंज करके लगा के चेक कर लेते हैं, ठीक है। तो फिर गाड़ी को टेस्ट करते हैं कि गाड़ी चेक लाइट दे रही है या नहीं दे रही, ठीक है। अच्छा जी, तो दोस्तों इसका स्पार्क प्लग हमने दूसरा डाल रहे हैं, लेकिन इसका जो मसला गाड़ी झटके मार रही थी, मुझे स्पार्क प्लग का मसला नहीं लग रहा था इतना ज़्यादा, क्योंकि गाड़ी जो झटका मारती है तो प्लग की वजह से तो गाड़ी सिर्फ मिसिंग करती है। तो अब प्लग दूसरा डाल लेता हूँ। इसके मुझे जो इसका ये जो इग्निशन कोयल का जो ग्रिप है इसमें मसला लग रहा है, ठीक है, क्योंकि करंट शॉर्ट हो रहा है। तो प्लग इसका डाल के इसकी ग्रिप को थोड़ा रिपेयर वगैरह करके लगा के उसके बाद गाड़ी को टेस्ट करते हैं कि गाड़ी चेक लाइट दे रही है या नहीं दे रही है। वीडियो की आपके लिए इन्फॉर्मेशन है, इसी वजह से आपके लिए बना रहे हैं कि आप भी बारीकी से गाड़ी को चेक करें। ज़रूरी नहीं होता कि स्पार्क प्लग ही ख़राब होगा या इग्निशन कोयल ख़राब होगी, या इन चीज़ों में किसी में एक में मसला हो सकता है कि एक चीज़ को पहले तसल्ली से चेक करें फिर किसी चीज़ को चेंज करें, पहले ही ना चेंज करें, ठीक है। तो अभी इसके मुझे ग्रिप में कोई मसला लग रहा है थोड़ा सा, तो मैं इसकी ग्रिप को क्लियर करके गाड़ी को लगा के इन चीज़ों को तो फिर आपको गाड़ी को मैं दिखाऊँगा। तो बताने का मकसद ये है कि बगैर ये नहीं कि बगैर स्कैनर के, बगैर किसी मशीन के हम इस फॉल्ट को ट्रेस कर रहे हैं। अब फॉल्ट इसका जो था उसके प्लग अगर शॉर्ट हो जाए, प्लग शॉर्ट हो जाए तो गाड़ी सिर्फ मिसिंग करती है, झटका नहीं मारती, ठीक है। चढ़ाई में नहीं चढ़ती गाड़ी, तो ये झटके मार रही थी। इसका जो मसला था, इसका जो अभी कोई चेक लाइट वगैरह इसमें नहीं आ रही। इसमें जो मसला था इसका जो इग्निशन कोयल जो कोयल है, स्पार्क प्लग की जो कोयल होती है उसके जो ग्रिप था, इसके ग्रिप में मसला था। इसका ग्रिप लूज़ होने की वजह से निकल जाता था, यानी कि उसका जो लाग थी वो लूज़ थी। लूज़ होने की वजह से अगर लगा भी दें तो थोड़ा टाइम चलने के बाद 10, 15, 20 किलोमीटर या जंपों वाले रोड पे आप चले जाएं तो ये वापस बाहर निकल जाता था, जिस वजह से गाड़ी दोबारा से झटके मारने शुरू कर देती थी। और ये जिस मैकेनिक के पास भी जाते थे इनकी कोई ना कोई चीज़ वो चेंज कर देते थे। इनको ये इन्होंने कभी बताया भी नहीं है कि इसमें मसला क्या है, ठीक है। तो अभी जो इसका मसला था मैंने बिल्कुल जो था हल कर दिया, ठीक है। अभी गाड़ी में कोई मिसिंग नहीं है, कोई झटका नहीं है। तो इनसे भी पूछ लेंगे चले कि आप इनको कैसा महसूस हो रहा है और इसके बाद इससे पहले इन्होंने क्या क्या चेंज करवाया था गाड़ी में।